जय श्री राम। जय जय श्री राम। रामचरितमानस की जय हो। श्री राम की जय हो। देव दानुज नर नाग खग प्रेत पितर गंधर्व अबंधहु किन्नर रजनी चार कृपा करहु अब सर्व। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 अजात जीव जल थल नभवासी। सिया राम मैं सब जग जानी अकरहु प्रणाम जोर जुग पानी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के जीव जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए इस सारे जगत को श्री सीताराममय जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। जान कृपा करे किंकर मोहु असब मिल करहु छाड़ छल छोहु। निज बुद्धि बल भरोसा मोहि नाही अताते विनय करहु सब पाही। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपने बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। करन चाहूँ रघुपति गुण गाहा लघुमति मोरि चरित अवगाहा। सूझ न एकहु अंग उपाऊ अमन मति रंक मनोरथ राऊ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन और बुद्धि कंगाल हैं, किंतु मनोरथ राजा है। जय सिया राम जय जय राम। मति अति नीच ऊंच रुचि आछी अचहई अमिहि जग जुरई न छाछी। अच्छा मही छाही सज्जन मोहि ठिठाई असुनहि बाल बचन मन लाई। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं है। सज्जन मेरी ठिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल वचनों को मन लगाकर सुनेंगे। जो बालक कहे तो तरि बाता असुनहि मुदित मन पित अरु माता। हंसई हई कूर कुटिल कुविचारी अजय पर दूषण भूषण धारी। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उन्हें प्रसन्न मन से सुनते हैं, किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, हंसेंगे। निज कवित के ही लागननी का असरस हो अथव अति फीका। अजय पर भई नीत सुनत हरि साही अतेवर पुरुष बहुत जग नाही। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसी अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरों की रचनाओं को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं होते।
जग बहु नारन सर सरि सम भाई, अजे निज बाढ़ि बढ़ई जल पाई। असज्जन संकृत सिंधु सम कोई, अदेख पूरे विधु बढ़ाई जोई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक है, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। भाग छोट अभिलाषु बढ़, करहूं एक विश्वास। अपई हैं सुख सुनि सुजन सब, अखल करही उपहास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पाएंगे और हंसी दुष्ट हंसी उड़ाएंगे। खल परिहास होय हित मोरा, अकाक कहाई है कलकंठ कठोरा। हंसाई है बकदादुर चातक ही, हंसाई है मलिन खल बिमल बात कहीं। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कौवे तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कवित रसिक ना राम पद ने हूँ, अतिन कहाँ सुखद हास रस हूँ। भाषा भय नीत भोर मति मोही, हंसाई बे जोग हंसे नहीं खोरी। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है। हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं है। श्री राम जय जय राम, जय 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 राम। प्रभु पद प्रीत न समझिनी की, अति नहीं कथा सुनि लागहि फीकी। हरिहर पद रति मति न कुतुर की, अति निकहऊँ मधुर कथा रघुबर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और न अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि और श्री हरि भगवान शिव के चरणों में प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतुर्क करने वाली नहीं है, जो हर में भेद की या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगति भूसत जिया जानी, सुनई हंस जन सरहि सुवानी। कबि ना हो नाही बचन प्रवीणु, सकल कला सब विद्या हीनु। सज्जन गण, इस कथा को आपने जी में श्री राम जी के भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, ना वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। आखर अर्थ अलंकृत नाना, अछंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, अकवित दोष गुण विविध प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षर अर्थ और अल्लकाएं अनेक प्रकार की छंद रचना भावों और रसों के अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं।
कबित विवेक एक नहीं मोरे, असत्य कहाऊं लिखी कागज कोरे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है। यह मैं कोरे कागज पर लिखकर सत्य सत्य कहता हूँ। भयनीत मोरी सब गुण रहित विश्वास, विदित गुण एक अशो विचारहि सुनहि सुमित जिहि के विमल विवेक। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण है। उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। एहि मह रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुति सारा। अमंगल भवन अमंगल हारी, उमा सहित जहि जपत पुरारी। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराणों का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगलों को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी का सदा जाप करते हैं। भय नेत्र विचित्र सुबिक कुत जो, राम नाम बिन सोह न सो। विधुवादनी सब भांति सवारी, असोह न बसन बिना बर नारी। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती है। सब गुण रहित कुकविकृत बानी, राम नाम जस अंकित जानी। सादर कहीं सुनहि बुध ताहि, मधुकर सरिस संत गुण ग्राही। इसके विपरीत कुकवि की रची हुई सब गुणों से रहित कविता भी राम के नाम एवं यश से अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते हैं और सुनते हैं, क्योंकि संत जन भौरों की भांति गुण ही को ग्रहण करने वाले होते हैं। जतापि कबित रस एकहु नाही, राम प्रताप प्रगट एहि माही। असोई भरोसा मोरे मन आवा, अकेहि न सुसंग बड़प्पन पावा। यादव मेरी इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, यद्यपि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है, भले सत्संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया है। जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय श्री राम, जय जय श्री राम।